तो गाइस सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इस वीडियो का फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। गाड़ी बहुत अच्छी लगती है। तभी तो रखी है। तो चलिए शुरू करते हैं। 1 महीने रुक, सबसे बड़ी गाली सीखने दे, फिर आकर देता हूँ। अकेले गाली दूंगा तो फंस जाऊंगा, सब मिलकर गाली देते हैं। कहाँ? अलमारी में। भाई बिग फैन हूँ आपको, आपकी हर वीडियो में गाली देता हूँ। गरीब हूँ वरना फोन तोड़ देता।